मीरा एक सफेद मखमली मादा बिल्ली थी, शांत, सौम्य और खामोशियों से दोस्ती रखने वाली। उसकी नीली आंखों में हमेशा कोई अधूरी कविता तैरती रहती। उसकी दुनिया में शोर नहीं था, बस एहसास थे। वो अक्सर झील के किनारे बैठकर अपनी छोटी सी डायरी में कविताएं लिखा करती। हर कविता में एक सपना, हर पंक्ति में एक चाह। फिर उसकी जिंदगी में आया रफा, सुनहरे भूरे बालों वाला बेपरवाह नर बिल्ली। उसकी आंखों में शरारत थी, चाल में गिटार के सुरों जैसा लय था। वो मीरा की कविताओं को पढ़ता नहीं, गाता था। अपनी धुनों में उसकी खामोशियों को आवाज देता। मीरा को लगा, शायद यही तो प्यार है। हर शाम दोनों एक साथ होते, कभी अपनी नरम नरम पंजों में पंजे थामे, तो कभी बस चुप रहकर एक दूसरे की आंखों को पढ़ते। मगर वक्त बदलने लगा। रफा देर से आने लगा। उसकी आंखों में अब वो पहले जैसी चमक नहीं रही। उसके रेशमी बालों से अब कोई अजनबी सी महक आती। उसकी पूंछ अब उतनी सतर्क नहीं, उतनी आत्मीय नहीं लगती थी। मीरा सब समझती थी, मगर कहती कुछ नहीं। फिर एक रात उसकी खामोशी टूट गई। वो चुपचाप रफ्फा का पीछा करती हुई एक तंग गली में पहुंची। वहां उसने देखा, रफ्फा एक और खूबसूरत मादा बिल्ली के करीब था, उसी अंदाज में जैसे वो कभी मीरा के करीब हुआ करता था। मीरा की नीली आंखों से कोई आंसू नहीं निकला, बस दिल की गहराई में कुछ टूट गया। अगली सुबह मीरा ने रफ्फा के दरवाजे पर एक चिट्ठी छोड़ी। चिट्ठी में लिखा, तू वो लफ्ज निकला जो मेरी कविता में नहीं चाहिए था। तेरा नाम अब मेरी कहानी में नहीं रहेगा। मैं टूट कर भी पूरी हूं और अब सिर्फ अपने लिए जीऊंगी। अब मीरा फिर से कविताएं लिखती है, उसी झील किनारे बैठकर। फर्क सिर्फ इतना है कि अब उसकी पंक्तियों में प्यार की तलाश नहीं, खुद की पहचान है। और जब ठंडी हवा उसकी खुले बालों से खेलती है तो लगता है जैसे कह रही हो, जिसने सच्चा प्यार किया हो, उसे खोकर भी खुद से मिल जाना ही जीत है।